रे बाप पापा, आप इतनी गंदी कार को कहाँ से चुरा कर लाए? और पापा आपने कार को घर के अंदर क्यों खड़ा कर दिया? पापा इस गंदी सी कार को बाहर खड़ी करके आओ, नहीं तो मम्मी आपको बहुत पिटेगी। अरे चिंकी बेटी, ये कार तो मुझे एक पुलिस वाले ने दी थी और ये कार पूरी दुनिया में सिर्फ 2 ही है। पापा इस गंदी सी कार को बेच दो ना, नहीं तो ये कार हमारे सारे घर को गंदा कर देगी। अरे चिंकी बेटी, मैं इस कार को नहीं बेचूंगा, बल्कि बेटी मैं तो इस कार की अच्छे से सफाई करूंगा। चिंकी बेटी, इस कार की सफाई करने के बाद आपकी मम्मी को इस कार को बर्थडे पर दूंगा। पापा आप तो इतनी मेहनत करके मम्मी के बर्थडे पर गिफ्ट देते हो और ये बच्चे फिर भी आपकी वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब नहीं करते। अरे बच्चों, आपने तो चिंकी बेटी को नाराज कर दिया। बच्चों, चिंकी बेटी को आज अपनी पावर दिखा दो, वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर दो। ये देखो चिंकी बेटी, मैंने कितनी मेहनत करने के बाद कार की सफाई कर दी। देखो अब कार कितनी सुंदर लग रही है। चलो अब आपकी अम्मी के बर्थडे पर इस कार को गिफ्ट करेंगे।